हेलो एवरीवन, आई एम पल्लवी एंड ऑल वेलकम टू माय चैनल डी रेसिपीज़। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन बिरयानी, वो भी प्रेशर कुकर में। तो उसके लिए जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए होता है वो मैंने यहाँ पे सारा निकाल के रखा है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए। हमें चाहिए बिरयानी मसाला, कश्मीरी रेड चिली पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, जिंजर गार्लिक पेस्ट, दही, हल्दी पाउडर, नमक, बासमती राइस। मैंने यहाँ पे 2 ग्लास लिया है, ये मेजरिंग ग्लास है। हाफ के जी चिकन। सूखे मसाला हमें चाहिए दालचीनी, जीरा और तेजपत्ता, धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता और हरा मिर्च। चिकन को हमें मैरिनेट कर लेना है। मैरिनेशन के लिए हमें चाहिए मसाला 1 स्पून जीरा पाउडर, बड़ा स्पून होने से 1 स्पून दे, छोटा होने से 1.5 स्पून दे, 1.5 स्पून धनिया पाउडर, कश्मीरी रेड चिली पाउडर, 2 स्पून बिरयानी मसाला, हाफ स्पून गरम मसाला, 4 to 5 स्पून दही, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से दे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा इसमें जाएगा मस्टर्ड ऑयल। चिकन हमें अच्छे से मैरिनेट कर लेना है और इसको 20 मिनट के लिए फ्रीज में रख देना है। बिरयानी में प्रेशर कुकर में बनाने वाली हो तो गैस मैंने यहाँ पे ऑन कर लिया है। प्याज को फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल लिया है। तेल थोड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि हम बिरयानी इसी में बनाएंगे, चिकन इसी में फ्राई होगा। प्याज मैंने यहाँ पे सारा डाल दिया है और इसको डीप फ्राई कर लेना है। इसको 8-10 मिनट हमें मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेना है। ये फ्राई हो चुका है, अब मैं इसको निकाल लेता हूँ। चावल मैंने धो लिया है, इसको 15-20 मिनट हमें ऐसे ही रखना है ताकि पानी अच्छे से निकल जाए। चिकन फ्राई करने के लिए मैं वही तेल यूज़ करूँगी जिसमें अनियन फ्राई किया था। सबसे पहले हमें डालना है ड्राई मसाला, 2-3 तेज पत्ता, थोड़ा सा जीरा, दालचीनी और 3-4 इलायची। इसको कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेना है और फिर इसमें डालना है 2 स्पून जिंजर एंड गार्लिक का पेस्ट। इसको 2 से 3 मिनट हमें मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेना है। अब इसमें चिकन डाल देना है। चिकन 2-3 मिनट पहले मैंने फ्रिज से निकाल के रखा था। चिकन हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि हम इसमें सीटी लगाने वाले हैं, तो ये अच्छे से कुक हो जाएगा। चिकन लगभग हमें 10-15 मिनट फ्राई कर लेना है जब तक चिकन से तेल नहीं निकलता है। 4-5 मैं यहाँ पे डाल रही हूँ ग्रीन चिली, मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा धनिया और पुदीने का पत्ता। ये देखिए चिकन से तेल निकल रहा है, चिकन अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें चावल जो धो के रखा था इसको डाल देना है। हथेली को बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो चावल टूट जाएगा। दो ग्लास मैंने यहाँ पे राइस लिया था और पानी इसमें डालना है 2.5 ग्लास। प्याज जो मैंने डीप फ्राई करके रखा था अब इसमें डाल देना है। 1 स्पून इसमें घी डालना है।
और डालना है नमक। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से दे। मैं यहाँ पे 1 स्पून डाल रही हूँ। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा के हमें इसको 1 सीटी आने देना है और फिर इसको 20 मिनट ऐसे ही रख देना है। 20 मिनट बाद मैंने इसका ढक्कन खोल दिया है और ये देखिए ये अच्छे से बन चुका है। राइस भी अच्छे से कुक हो चुका है, चिकन भी अच्छे से कुक हो चुका है। और मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको हिट करना मत भूलिए। और आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।